नमस्कार साथियों, मैं वैद्य मृत्युंजय माली पूर्णामृत आयुर्वेद एवं पंचकर्म चिकित्सालय भोपाल से, जो कि एक NABH से सम्मानित है। हमारे यहाँ पे मिस्टर किरण कुमार जी जैन जी आते हैं। वो खुद 80 साल के हैं। पिछले 1 साल से अपने सांस की तकलीफ के लिए आयुर्वेद इलाज लेते हैं। आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं, वो आयुर्वेद इलाज से क्या फ़ायदा होता है उनको और वो आयुर्वेद ही क्यों चुना। नमस्कार सर। आयुर्वेद इलाज जो है वो बीमारी को पूर्ण रूप से जड़ से ख़त्म करता है। दूसरा क्या है कि किसी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट उसमें नहीं रहता है और किसी भी बीमारी को जो है जड़ से समाप्त करने के लिए आयुर्वेद इलाज करवाना चाहिए। मैं श्वास का इलाज जो है पहले दूसरे तरीके से करवा रहा था। मैंने एलोपैथी दवाई भी ली, होम्योपैथी भी ली, मगर मुझे उससे कोई स्थायी रिलीफ नहीं मिला। जब से मैं डॉक्टर साहब से आयुर्वेदिक दवाएं ले रहा हूँ तब से मुझे बहुत फ़ायदा है और मुझे लग रहा है कि ये हमारी बीमारी को जड़ से समाप्त कर देगा। धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।